हेलो दोस्तों, नमस्कार। माय यूट्यूब चैनल मेडिसिन फॉर यू 01 में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं एम्ब्रोडिल एस के बारे में, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन बलगम वाली सिरप है। इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और साल्टबुटामोल पाया जाता है। आइए दोस्तों, जानते हैं इसका उपयोग क्या क्या है। जैसे बलगम वाली खांसी में, ब्रोंकाइटिस और दमा में, छाती के जकड़न में। आइए दोस्तों, यह ठीक कैसे होता है। यह फेफड़ों के जमे गाढ़े बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। दोस्तों, जानते हैं इसका साइड इफेक्ट, जैसे अपच, सिर दर्द, उल्टी, मतली, पसीना आना, दस्त, सीने में जलन, पेट फूलना। दोस्तों, किसी भी प्रकार के मेडिसिन लेने से पहले एक बार डॉक्टर के सलाह से ही दवा लें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक को फॉलो करें और लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।